So communication में tip number 2, good communication is not just speaking, it's listening and that too with attention. So it's very important. हम में से बहुत लोगों ने शायद सुना होगा कि listening is an art. सुनना एक कला है, इसे प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ती है, इसे प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। स्पेशली जब हम एविएशन की बात करते हैं तो जैसे हम पहले भी आपको बता चुके हैं, डेली बेसिस पे आप लोगों की डीलिंग जो है वो बहुत सारे कस्टमर्स, बहुत सारे पैसेंजर्स के साथ रहती है। हर किसी पैसेंजर की अपनी प्रॉब्लम है, उसका सॉल्यूशन हम कैसे दे सकते हैं? सुन के। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि पहले हम एक पैसेंजर की, एक कस्टमर की बात को सुने, तभी हमें उसे पूरी तरह से जस्टिफाई कर पाएंगे, उसको सॉल्यूशन दे पाएंगे। सो प्लीज मेक श्योर दैट यू लिसन बिफोर यू स्पीक।